नमस्कार। इंदौरी स्वाद विथ माय मॉम में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बम्बई का स्पेशल कांदा पोहा महाराष्ट्रन स्टाइल में। तो आइए चलिए बनाते हैं कांदा पोहा, और बहुत ही टेस्टी बनता है ये। तो चलिए बनाते हैं कांदा पोहा। कांदा पोहा बनाने की जो सामग्री लगेगी वो मैं आपको बता देती हूँ। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम पोहे लिए हैं। इनको आधा घंटा पहले गला दिया था। और देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया तरह से हमारे पोहे फूल चुके हैं। और एक आलू लिया है, इसको बारीक काट लिया है। एक प्याज लिया है, थोड़ी सी शक्कर ली है, थोड़ा सा बारीक हरा कटा हुआ हरा धना है, 2-3 हरी मिर्ची ली है बारीक काट ली है, एक आधा नींबू लिया है, और खड़ा धना लिया है, गरम मसाला है, थोड़ी सी राई और थोड़ी सी हल्दी ले लीजिए। मूंगफली के दाने सिके हुए हैं, सौंफ है, और नमक स्वाद अनुसार ले लीजिए। तो चलिए बनाते हैं हम कांदा पोहा। यहाँ पर हमने तेल गरम होने रख दिया है। मैंने यहाँ पर 2 चम्मच तेल लिया है। हमारा तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें 1 चम्मच राई डाल देते हैं, 1 चम्मच सौंफ डाल देते हैं, और 1 चम्मच हरा धना मसल के डाल देते हैं। और फिर इसमें हम हरी मिर्ची डाल देते हैं। हमारी थोड़ी मिर्ची लाल हो जाएगी हरी वाली, जब हम इसमें थोड़े से मूंगफली के दाने डाल देंगे और अच्छी तरह से भून लेंगे। फिर हम इसमें प्याज डाल देते हैं। ये हमने इसमें प्याज मिला दिए हैं। अभी अच्छी तरह से थोड़े से हल्के गुलाबी हो जाएंगे, तब हम इसमें आलू डाल देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे प्याज थोड़े से गुलाबी हो चुके हैं। हमको इनको ज़्यादा लाल नहीं करना है, क्योंकि हम इसमें अभी कच्चे आलू डालेंगे तो 5 मिनट आलू को भी लगेंगे इसमें। इसलिए ये हमने आलू इसमें डाल चुके हैं। अब इनको 5 मिनट तक ढक के रख दीजिए आप, ताकि ये आलू थोड़े से सीज जाए इसमें। 5 मिनट हो चुके हैं। हम देख लेते हैं कि हमारे प्याज आलू अच्छी तरह हुए कि नहीं। देखिए आलू हमारे हो चुके हैं। अब हम इसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और इसको मिला लेंगे। अब इसमें हम ये पोहे डाल देंगे। इसे धीरे से हम मिला देंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने पोहे मिला लिए हैं। अब इसमें हम नमक डाल देंगे, स्वाद अनुसार आप नमक डाल दीजिए इसमें, और थोड़ी सी शक्कर डाल देंगे इसमें, और इसको थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। अब इसको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। और इसमें मैंने ये महाराष्ट्रीयन स्टाइल में पोहा बनाया है, इसलिए इसमें हमने गरम मसाला ऐड करा है। आप अपने अनुसार, आप आपके अनुसार इसमें गरम मसाला कम ज़्यादा कर सकते हैं। जिस हिसाब से आपको चटपटे खाना हो उस हिसाब से इसमें मसाला बड़ा घटा सकते हैं। हम ये थोड़ा सा नींबू का रस मिलाएंगे और इसको अच्छी तरह से मिला के थोड़ी देर 5 मिनट इसमें भापने के लिए रख देंगे, इसको ढक के, ताकि ये अच्छी तरह से नींबू का रस सब दूर मिक्स हो जाए। चलिए फ्रेंड्स, 5 मिनट हो चुके हैं। हम देख लेते हैं हमारे पोहे कैसे बने हैं। देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारे पोहे खिल चुके हैं और बहुत बढ़िया तरह से पक चुके हैं। और हमने इसमें नींबू और शक्कर और गरम मसाला ऐड किया है, तो इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा और बहुत स्वादिष्ट पोहे लगेंगे। तो चलिए, हमारे पोहे बन चुके हैं। हम इसमें थोड़ा सा हरा धना डाल देते हैं और ये हमारे पोहे रेडी हैं, और प्लेट में सर्व करते हैं। देखिए हमने प्लेट में पोहे निकाल लिए हैं। अब हम इसमें थोड़ी सी सेव डाल देंगे और प्याज डाल देंगे, और थोड़ा सा जीरा मन डाल देंगे इसके ऊपर, ताकि अच्छे चटपटे लगेंगे। और थोड़ा सा हरा धना डाल देंगे। देखिए मैंने यहाँ पर इसको गार्निश कर दिया है।
सेव और प्याज और जीरा मन से और हरा धना डाल दिया है। अब ये बहुत ही टेस्टी पोहे बने हैं। एक बार आप अवश्य टेस्ट करिए, आप भी बनाइए, सबको खिलाइए। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। धन्यवाद।